तो गाइस, जैसे कि आप जानते हैं कि क्लब फैक्ट्री चाइना का प्रोडक्ट है, का चाइना की कंपनी है जो ऑनलाइन सर्विस करती है। तो अभी मुझे खोलने में डर भी लग रहा है बिकॉज़ अभी बहुत सारा कोरोना वायरस का ये सीन चल रहा है। लेकिन देखता हूँ खोल के क्या होता है। मेरे पास ग्लव्स भी नहीं है और सैनिटाइज़र ख़त्म हो चुका है और आज है संडे, जिसमें कि हमारा कर्फ्यू लगा हुआ है। हमारे पूरे इंडिया में कर्फ्यू लगा हुआ है, इसमें हम कुछ भी नहीं कर सकते। तो गाइस, डिटॉल से हाथ धो लूँगा फिर। तो मैं देखता हूँ सिर्फ खोल के कि क्या है। मैंने कुछ मंगाया है, आप देखना। मैं खोलूँगा तो इसमें क्या है। बहुत ही इसके लिए कि मुझे सीजर तो नहीं, फोक है, टूथपिक है हमारे पास, इससे भी खोल सकते हैं। पहले मैं इसको बंद कर देता हूँ। डर भी लग रहा है इसको खोलने में, पता नहीं क्या होगा, कोरोना वायरस ना कहीं फैल जाए। मैंने कैमरे का मेरा वो कहीं गुम हो गया था, जो फ्रंट पे होता है लेंस का कवर, लेंस कैप होता है, तो कहीं मेरा गुम हो गया था शूटिंग टाइम। तो यार मेरा ख़राब हो जाएगा, इसके लिए मुझे डब्बे में सब कुछ रखता हूँ। तो मैंने सस्ता में मिला है, 200 समथिंग कुछ का है। तो देख सकते निकॉन का दे दिया, मुझे चाहिए था। इसने मुझे निकॉन का दे दिया और मुझे चाहिए था कैनन का। तो यार ये प्रोडक्ट तो मेरे लिए बेकार निकला। आप देख सकते हैं निकॉन है और मेरा कैमरा है कैनन का, तो इसमें लग भी नहीं सकता। ट्राई करके देखता हूँ, थिंक ये नहीं लगेगा, आई एम श्योर। इसके लिए बहुत छोटा है, नहीं लग रहा। तो मुझे ये 52 mm है, 18-55 चाहिए था मुझे, तो ये मेरे लायक नहीं है, तो ये मुझे वापस करना पड़ेगा। और इसके साथ एक कैप आया है, लेंस कैप, जो कि छाँव से हो जाता है और ये इस तरह से कसा जाता है ना, लेकिन ये भी नहीं आ रहा है। तो ये दोनों चीज़ें मेरे बेकार की चीज़ें हैं, है ना। तो इसका कोई काम नहीं, तो मुझे फिर से ये वापस करना पड़ेगा गाइस। आप इसको ऐसे कस सकते हो इसमें, ठीक। और ये इसका दिया था लेंस, ये लेंस कैप है, आप देख सकते हो, बट ये इस पर कैनन का दिखा रहा है। और देखता हूँ क्या है, खुलेगा तो ऐसे समझिए। खुल गया, देखो ये कैप है लेंस का, बट आई थिंक ये भी सैमसंग का ही, सॉरी इसका ये निकॉन का, देख सकते ये भी नहीं आ रहा है। तो मेरे लिए तीनों चीज़ बेकार गया। और कोरोना वायरस से डर भी लग रहा है, तो सबसे पहले मैं इन सब चीज़ों को जैसे था वैसे ही पैक कर देता हूँ और हैंड वॉश करता हूँ। और इन सारे टेबल को मुझे साफ से धोना पड़ेगा। ये दोनों चीज़ें, तीनों चीज़ें मेरे लिए किसी काम का नहीं है गाइस। चीज़ें मेरे लिए बेकार ही है। मैंने ऑनलाइन ही पेमेंट कर दिया था, ये मैंने गलती करा।
से इसको रख देता हूँ। किसी काम का नहीं रहा मेरे लिए, टोटली टाइम वेस्ट। तो गाइस इस वीडियो में इतना ही। फिर अगर कुछ आता है तो मैं आपको ज़रूर दिखाऊंगा। तक मुझे अच्छे से टेबल धोना पड़ेगा और भी सारी चीज़ें करने पड़ेंगी। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।